समृद्धा के पास लाश की शिनाख्ती में जुटे मिस रोड थाने के एसआई ने मृतक के पास मिले फोन की घंटी बजने पर कॉल रिसीव किया। इससे पहले कि एसआई कुछ बोल पाते, दूसरी तरफ से एक महिला की आवाज आई, भैया तुम कब तक आओगे, हम तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। एसआई ने खुद को संभालते हुए भरी आवाज से कहा कि मैं मिस रोड थाने से एसआई टिंकल यादव बोल रहा हूँ। वह ठीक है, उसका एक्सीडेंट हो गया है, उसे हल्की चोटें आई हैं। यह सुनते ही बहन की जुबान लड़खड़ाने लगी और उसने अपनी मां को आवाज लगाते हुए कहा कि भैया का एक्सीडेंट हो गया है। बहनें रक्षाबंधन पर भाई के आने का इंतजार कर रही थी और इधर भाई की सड़क हादसे में जीवन की डोर टूट चुकी थी। मिस रोड पुलिस को रविवार सुबह समृद्धा स्थित पेट्रोल पंप के पास एक एक्सीडेंट की सूचना मिली तो मिस रोड थाने के एसआई टिंकल यादव अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंच गए। लाश सड़क किनारे पड़ी हुई थी, गाड़ी बुरी तरह टूटी फूटी थी। एसआई ने बताया कि शव की शिनाख्ती के लिए उसकी जेब की तलाशी ले रहे थे, तभी उसकी जेब में रखे मोबाइल फोन की घंटी बजी। फोन रिसीव किया, एक महिला की आवाज सुनाई दी, वह मृतक की मां थी। मैंने उनसे कहा कि आप किसी पुरुष से बात करा दें, उन्होंने फोन काट दिया। फोन का पैटर्न लॉक होने के कारण मैं मोबाइल ओपन नहीं कर पा रहा था, तभी दूसरा कॉल आया। इस बार भी महिला की आवाज थी। उसने कहा, भैया कब तक आ रहे हो, कहां तक पहुंच गए। मैं समझ गया कि यह तो मृतक की बहन है। मैंने खुद को संभालते हुए उन्हें दिलासा दिया कि सब कुछ ठीक है, आप लोग भोपाल आ जाएं। उसके बाद दोपहर बाद उनके परिजन भोपाल पहुंच गए। मृतक की शिनाख्त मूलतः सरनी बैतूल निवासी 27 साल के मनोज खोसे पिता अजबराव खोसे के रूप में की गई। वह जेके रोड पर किराए से रहता था और एक टेलीकॉम कंपनी में जॉब करता था। ट्रेन और बस में जगह नहीं मिलने के कारण वह बाइक से घर जा रहा था। बहन और भांजे भांजियों के लिए थे नए कपड़े। मनोज सुबह करीब 5:30 बजे बाइक से निकला था। पुलिस को मौके से एक बैग मिला। इस बैग को देखकर भोपाल पहुंचे उसके परिजन फफक पड़े। इसमें बहनों के लिए साड़ियां और भांजे भांजियों के लिए नए कपड़े रखे थे। मृतक के चाचा गुलाब राव ने बताया कि मनोज की 3 बड़ी बहनें और एक छोटा भाई है। उसने 6 महीने पहले ही बाइक ली थी। उसके सिर पर गंभीर चोट आई। अगर वह हेलमेट पहने होता तो हो सकता है कि कम चोटें आती। हमें मौके से कोई हेलमेट भी नहीं मिला है। राव ने बताया कि हम सब उसकी शादी की प्लानिंग भी कर रहे थे। एसआई यादव ने बताया कि इससे पहले भी एक बार ऐसे ही हादसे में मृतक की बेटी के फोन ने मुझे अंदर तक हिला था, लेकिन इस बार मैंने अपने आप को संभाला और बहन को कहा कि वे ठीक है। मृतक बाइक से सारणी अपने घर बहन से राखी बंधवाने के लिए जा रहा था। समृद्धा के पास उसे अज्ञात वाहन टक्कर मारते हुए निकल गया था।